पुष्पा भाव, पुष्पा भाव, पुष्पा भाव, पुष्पा भाव, पुष्पा भाव। इतना चिल्ला क्यों रहा है केशव? अभी हम भागने जा रहे हैं। क्या हो, जल्दी बोलो। श्रीवली भाभी का फोन आया है। अच्छा, स्पीकर पे डाल। हाँ श्रीवल्ली बोलो। एक फोटो ही तो मांगी थी ना, अरे पगली, बस इतनी सी बात, अभी भेजते हैं। बिना चड्डी के। तेरी माँ की